बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज अपने दोस्तों के लिए एक सैंपल लाया हूँ। दो जो है ना बकरियाँ हैं टेडी प्योर में, और एक टेडी प्योर ब्रीडर है माशाल्लाह। एक एंटीक चीज़, एक वीआईपी चीज़ माशाल्लाह लाए हैं। ऐसी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह ढूंढने को मिलती हैं। और ये ना अभी ठहरती नहीं है, क्रॉस हो चुकी हैं। 1-1.5 महीना हो गया। अभी बकरा अगर क्रॉस होती ना ठहर जाती, इसके आगे ठहरती भी नहीं है। उम्मीद ही है ये प्रेगनेंट होगी। ये देखें, ठीक है जी, ये चीज़ आपके सामने खुद आप नोट कर लें। और ये ब्रीडर है टाइगर किस्म का माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह, खूबसूरत चीज़ और नायाब हीरे अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह, ये चीज़ हमारे पास मौजूद है। ये ब्रीडर है अल्हम्दुलिल्लाह, और ये 2 बकरियां मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत प्यारी खूबसूरत। 2-2 सूबे में, ये दूसरे सूबे में आएंगी। और वो ब्रीडर 6 दांत है, ये भी 6 दांत है, दोनों बकरियां माशाल्लाह। चेक करें, बहुत प्यारी और ख़ूबसूरत क्वालिटी माशाल्लाह। आपके सामने तीनों का सेट एक साथ देना है। नंबर लिख लें मेरा 0336 80 56 786। सजावल गोट फार्म, डेरा गाजी खान, पूरे पाकिस्तान में कार्गो सर्विस भी मौजूद है। आप देखें माशाल्लाह, बकरा भी देखें और बकरियां भी चेक कर लें। बहुत खूबसूरत और आला चीज़ें माशाल्लाह। ठीक है, नंबर 1 पे ये बकरी जा रही है, और नंबर 2 पे ये बकरी माशाल्लाह, ये भी चेक कर सकते हैं। खूबसूरत और खड़े कानों में माशाल्लाह टेडियाँ। ब्रीडर भी वीआईपी, बकरियां भी वीआईपी माशाल्लाह, प्योर नस्ली। और ये ब्रीडर माशाल्लाह देखें, सीना देखें बकरे का अल्हम्दुलिल्लाह, खूबसूरत और प्योर चीज़ है माशाल्लाह। ये देखें जी, ये चीज़ हमारे पास मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी है। वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर भी करें। एक प्यारा सा लाइक तो बनता है ना, ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाते हैं, लें या ना लें वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, वो मोहब्बत की बात होती है। इंशाल्लाह ताला उम्मीद है आपसे यही करेंगे कि वीडियो बहुत अच्छी है और जानवर भी बहुत प्यारे हैं माशाल्लाह। आप देख सकते हैं। छोड़ यार, ये देखें जी माशाल्लाह, बकरा छोड़ यार, छोड़े छोड़े छोड़े। ये देखो जी बकरा माशाल्लाह।